खांसी जुकाम हर बदलते मौसम की एक आम समस्या है। अगर आप बहुत खांसी से परेशान हैं तो आप ये घरेलू टिप्स अपनाएं। 5 टिप्स मैं आज देने वाला हूँ। नंबर 1, काली मिर्च को आप देसी घी के साथ रात को सोने से पहले लें। आपको खांसी में काफ़ी आराम मिलेगा। नंबर 2, लहसुन। आप लहसुन को गर्म घी में भूनकर उसको गर्म पानी के साथ लें। इससे भी काफ़ी खांसी में आराम मिलता है। नंबर 3, हल्दी। आप हल्दी वाला दूध भी ले सकते हैं, जिससे खांसी में बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। चौथा टिप है प्याज। प्याज को पहले आप कांटा फंसा कर उसे पका लें और पकाने के बाद उसका चटनी पीस लें और उस चटनी में बराबर मात्रा में शहद मिला लें। फिर उसे आप थोड़ा थोड़ा चाटते रहिए। इससे आपको खांसी में आराम मिलेगा। 5वां टिप है अदरक। अदरक को ले आप पहले गैस पे भून लें। भूनने के बाद हल्दी पाउडर में उसे डाल दें और उसके बाद हल्दी उसमें चिपक जाएगा, उसको मुंह में लेके चूसें। इससे खांसी में आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा।